नमस्कार। मैं डॉक्टर के पांडे, चाइल्ड हेल्थ गुरुकुल के लिए। आज हम बात करेंगे ऐसे बच्चों के बारे में जिनकी सांस फूलती रहती, बार बार सांस की दिक्कत होने लग जाती है। जैसे ही मौसम बदलता है या कोल्ड होता है या कुछ और होता है तो पसली चलने लग जाती है, ब्रीथिंग डिफिकल्टी हो जाती है, खासतौर से रात के टाइम ज़्यादा होने लग जाती है। ऐसे बच्चों में जो पेरेंट्स के सबसे ज़्यादा कॉमन सवाल होते हैं कि क्या मेरे बच्चे को अस्थमा है? जी नहीं। उसकी डिटेल्स मैं आपको बताने जा रहा हूँ। जितना सिंपल तरीके से हो सकता है, सामान्य तरीके से, साधारण तरीके से हो सकता है, वो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। पहली चीज़, ये पसली चलना होता क्या है? बहुत सारे बच्चों में, खासतौर से दिल्ली एनसीआर में पोल्यूशन की वजह से और बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से जब भी बच्चे को बुखार होगा, कोल्ड होगा, तो उसकी सांस चलने लग जाएगी। मतलब ब्रीदिंग रेट बढ़ जाता है, सांस लेने की रफ्तार बढ़ जाएगी और जो छाती और पेट के बीच की जगह पे, वहां पे आपको काफ़ी हरकत दिखाई देगी, अप डाउन होगा। बच्चे की नाक भी फूल सकती है, उसको सांस लेने में काफ़ी परेशानी हो सकती है। कई बच्चों को उल्टियाँ होने लग जाती हैं, बच्चे रात को नहीं सो पाते हैं। तो ये होता है सांस फूलना या पसली चलना या एस्थमेटिक अटैक टाइप पड़ना, इस टाइप की चीज़ें होती हैं। दिल्ली वगैरह के शहरों में या आजकल हर शहर में पोल्यूशन है, तो पोल्यूशन एक बहुत बड़ा फैक्टर है, क्योंकि हम लोग इंडिया में उसको नहीं कंट्रोल कर पा रहे हैं। तो पोल्यूशन एक बहुत बड़ा फैक्टर है। दूसरी चीज़ जो है, खाने पीने की चीज़ों में बच्चे जो जंक फूड खाते हैं, चॉकलेट्स, टॉफ़ी, ये वो, उसकी वजह से भी इसमें फ़र्क पड़ता है। जब भी बच्चे को कोल्ड होगा तो अगर सांस फूलता है तो इसका ये मतलब नहीं कि उसको अस्थमा हो गया, क्योंकि 1 साल से छोटे 10 to 15% बच्चों में 10 से 15% बच्चों को सांस फूल जाती है। 3 साल से छोटे जो बच्चे होते हैं उनमें 33-34% बच्चों को, 1/3 बच्चों को सांस फूल चुकी होती है। लेकिन 5 साल से बड़ी उम्र में होने के बाद इन बच्चों में से या टोटल बच्चों में से सिर्फ 20% बच्चे को ये रिस्क रहता है कि उसको बाद में अस्थमा हो जाए। हालांकि इसके लिए कोई टेस्ट, कोई जानकारी, कोई रिसर्च प्रामाणिक रूप से ऐसा नहीं है जो बता सके कि किस बच्चे को आगे होगा, किस बच्चे को नहीं होगा। वो कुछ फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। वो फैक्टर्स क्या हैं वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। वो फैक्टर्स हैं कि अगर आपका बच्चा सीढ़ियाँ चढ़ता है, थोड़ा खेलता कूदता है, एक्सरसाइज करता है, एक्सर्शन उसको हो रहा है और उसके साथ उसको हर बार सांस बढ़ रही है, तो रिस्क है। अगर बच्चा जोर से हंसता है, उसके साथ खांसी भी आने लग जाती है, तो रिस्क है। अगर रात को सोता है, सोने के बाद हर बार खांसी बढ़ने लग जा रही है, तो भी रिस्क है। अगर उसके स्किन में कोई स्किन एलर्जी के कोई सिग्नल्स हैं, तो भी इसका रिस्क है। फैमिली हिस्ट्री अगर कोई है कि दादा को, दादी को, नानी को, नाना को, माँ या बाप की 2-3 पीढ़ियों में से किसी को है, तो बच्चे को हो सकता है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हर बच्चे में हो जाए, क्योंकि जेनेटिक जो ट्रांसमिशन होता है एक फैमिली से, एक परिवार से दूसरे परिवार में, एक परिवार में पेरेंट से या दादाजी से या नाना जी से जो पीढ़ियों में जाता है, उसका एक अलग तरीका होता है। तो हर बच्चे को नहीं होता, उसका एक सिस्टम होता है, एक रूल होता है। तो 4 बच्चे अगर हो, उसमें 2 को भी हो सकता है, 1 को भी हो सकता है। वो आपके डॉक्टर जो हैं वो ज़्यादा बढ़िया बता सकते हैं। हाँ, अगर हर बार सांस फूलती है और उसको दवा लेने से ही, जो ब्रोंकोडायलेटर्स बोलते हैं, जो सांस की दवा होती है, उसी से आराम आता है, तो भी इसका रिस्क रहता है। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से ये रह सकता है। लेकिन किस बच्चे को आगे जाकर होगा, ये कोई भी ऐसा तरीका हमारे पास नहीं है जिसकी वजह से
बता सके। तो आपको बेसिक प्रिकॉशंस लेने हैं कि अगर पोल्यूशन से बचा सकते हैं, घर में बच्चे को जैसे ऐसे प्लांट्स लगाएं, जैसे दिल्ली एनसीआर में रहते हैं, जाड़ों के दिनों में काफ़ी पोल्यूशन हो जाता है, तो ऐसे प्लांट्स लगाएं जो पोल्यूशन को सोखते हैं। आप नेट पे जाएंगे तो बहुत मिल जाएंगे आपको, आजकल जो नर्सरी वाले हैं वो भी बता देंगे कौन से प्लांट्स हैं। तो वो प्लांट्स आप घर में लगा सकते हैं, बेडरूम में भी लगा सकते हैं, उससे फ़र्क पड़ता है। मास्क का इस्तेमाल ऑलरेडी हो रहा है तो इन चीज़ों की कमी हो जाएगी। लेकिन हर बच्चे को जिसको कि सांस फूल रही है उसको अस्थमा है ऐसा नहीं है, ये मैं आपको एश्योर करना चाह रहा हूँ। हाँ, उसमें से 20% बच्चे आगे जाके उनको सांस की दिक्कत रह सकती है। किन बच्चों को होगा नहीं होगा ये बताना नामुमकिन सा है, क्योंकि कोई ऐसा टेस्ट, कोई ऐसी चीज़ हमारे पास नहीं है जिससे ये चीज़ पता लगे। आपके कोई और सवाल हो आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में जा करके, हम कोशिश करेंगे उसको आंसर देने का। इस वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। नमस्कार।